अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ एक फ्लू कफ़ एंड कोल्ड की रेमेडी शेयर करूँगी। सबसे पहले 1 गिलास पानी बॉईल करना है। पानी बॉईल होने के बाद इसमें 1 लौंग, 1 इंच का दालचीनी का पीस, 2 कुटी हुई दखनी मिर्ची, 2 कुटी हुई काली मिर्ची, ये डाल के इसको मीडियम लो फ्लेम पे 5 मिनट के लिए बॉईल करना है। हनी ऑप्शनल है। पानी बॉईल होने के बाद आप इसको किसी कप या ग्लास में डाल दीजिए, लेकिन इसको छानना नहीं है। ये करने के बाद आप इसको नॉर्मली चाय की तरह पीजिए। इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा निहार मुँह होगा, क्योंकि जिन लोगों को खांसी या नज़ला ज़ुकाम होता है उनको सुबह उठते ही गले में शदीद तकलीफ़ होती है। आप ये रेमेडी ट्राई करके बताइए आपको कैसी लगी।